अरे वो राधा है ना, वो मेरे को चिट्ठी लिखती है। चिट्ठी बोलती है मैं ठीक हूँ। अरे चिट्ठी क्या लिखती है, वो मेरे को एक फोन तो कर सकती थी ना। अरे एक फोन का क्या यार, वो मेरे को चिट्ठी लिखती है। और वो सूरज को दिन पे 2 बार, अरे यार 2 बार क्या, 4 बार फोन करती है, 4 बार अपने पति को। एक बार भी फोन नहीं करती, लेकिन वो सूरज को 4 बार फोन करती है, 4 बार। ओए मुन्ना, चुप हो जा तू रो मत। मैं सब ठीक कर दूंगा। अरे क्या ठीक कर दोगे आप? अरे मेरी हालत देखो, कुत्ते जैसी हो गई है, और आप ठीक करने की बात करते हैं। क्या ठीक कर दीजिएगा आप? हाँ, अरे आप क्या ठीक कर दीजिएगा? कुछ ठीक नहीं होगा मुन्ना। नहीं मुन्ना, मैं सब प्रॉब्लम ठीक कर दूंगा तेरा। हमारा पापा ये जो बोलता है ना, ये करता है। इसने क्या किया, कातिया को कुत्ते की मौत मारा। कैसा मौत? कुत्ते की मौत। अरे भैया, आप अगर बोल रहे हैं इसने कुछ, अगर आप बोल रहे हैं तो मैं मान लेता हूँ, लेकिन मेरे को यहाँ बहुत दर्द हो रहा है। मैं क्या करूँ? मेरे को यहाँ बहुत दर्द हो रहा है। जी करता है मैं वो राधा को जाकर ना गोली मार दो। मुन्ना, जरा ठंडे दिमाग से सोचो कि अगर तुम उसे गोली मार दोगे तो तुम जेल चले जाओगे और 10 साल तक तुम वहां जेल में सजा काटोगे। इसलिए सोच समझ के बोलो। अरे बाबा, मैं क्या सोच समझ के बोलूं, मेरा तो दिमाग ही काम करना बंद कर दिया। अरे पापा, अरे पापा जल्दबाजी में से काम हो जाता है ना पापा। थोड़ा ठंडे दिमाग से काम लो, थोड़ा ठंडे दिमाग से। अरे शाहरुख, क्या हुआ तेरे साथ? बोल, किसने तेरे को धोखा दिया? मेरे सामने बोल। मैं उसे ऐसी मौत मारूंगा कि उसकी रूह तक कांप उठेगी। अरे अमरीश भैया, अरे आप क्या करिएगा, रहने दीजिए, मैं कुछ सोचूंगा। मैं कहता हूँ ना, तो चुप हो जाओ। सबका बदला लूंगा मैं। अरे चुप होने का तो मन ही नहीं करता मेरे को। ओ मुन्ना, चुप हो जा तू अब शांत हो जा। हम सब तेरा साथ देंगे और हमेशा साथ देंगे तेरा, हम सब। क्या साथ दीजिएगा आप? 1-2 किलो का हाथ से उसे मार दीजिएगा तो फिर मैं क्या करूंगा? अरे मैं क्या करूंगा, बोलो, मैं क्या करूंगा? मेरे पापा ने, पापा मैं तेरे को समझा रहा हूँ ना, तू वही कर जो मैं कहता हूँ, नहीं तो लेने की तेरी पड़ जाएगा। अरे भाई, मेरे होते हुए लेने का देनी नहीं पड़ेगा। मैं सबका बदला लेगा। अरे कहते भी सही रहो। अरे क्या हुआ बताइए, मैं कुछ कर सकता हूँ आप लोगों को लिए। अरे भाई, क्या हुआ बोलो। अरे क्या हुआ भाई साहब, बोलिए। अमिताभ जी, ये मुन्ना का औरत का प्रॉब्लम है। औरत छोड़ के चली गई, इसलिए नाराज हो गया। हाँ भैया, हाँ भैया, ये तो बात सच है कि और छोड़ कर चली गई, इसलिए मैं नाराज हूँ।